फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म में इस वक्त हम मौजूद है और हम आपको दिखा रहे हैं फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म के जानवर। ये देख सकते हैं, ये गेनी नस्ल जो है हम दिखाते हैं। इससे पहले छोटी गेनी नस्ल देखी गई है, मगर मेहनत के बाद गेना कितना तैयार हो सकता है, गेनी नस्ल किस तरीके की हो सकती है। फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म सोराबकोट मंडी में मौजूद हैं। आप सबको वेलकम करता हूं प्रोफेसर भाईजान में एक बार फिर, और एक और कैटल फार्म फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म में यहां पर हम एंटर होने जा रहे हैं। और यहां पर हम देखेंगे कि फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म में किस तरीके के जानवर यहां पर मौजूद हैं। काफ़ी अच्छी एंट्रेंस यहां पर हमने देखी है फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म की, और यहां पर हम देखेंगे कि कितने जानवर यहाँ पर जो है और कैसे कैसे जानवर यहाँ पर हमें दिखेंगे। बहुत ही खूबसूरत जो है यहाँ पर एंट्रेंस पर ही दो जानवर यहाँ पर दिखे हमें। ब्लैक रंग के जो है ये आपको दिख रहे हैं, और ये ब्लैक रंग का आप बहुत ही खूबसूरत जानवर देख सकते हैं। माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत ये बछड़ा है। मजीद यहाँ पर देखते हैं, ये दूसरा भी आप देख सकते हैं कि इसके बैक साइड पर एक और जो है जानवर यहाँ पर भारी भरकम मौजूद है। काफ़ी भारी जानवर यहाँ पर आपको दिखेंगे। मजीद यहाँ पर आगे और भी हैं, तो देख सकते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे कि कितने जानवर और जो है कौन कौन सी नस्ल के जानवर यहाँ पर जो है मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, सोशल मीडिया से हूँ सर मैं प्रोफेसर भाईजान। यहाँ पर अगर आप कुछ हेल्प कर दें, कोई आपका अगर मुझे गाइड करने वाला हो जो मुझे बता दे कि कौन सा जानवर कौन सी नस्ल का है। तो सारे पंजाब की नस्ल के हैं। पंजाब की नस्ल के हैं। फेयर ऑर्गेनिक का कैसा एक्सपीरियंस यहाँ पर रहा है इस साल? कैसा जो है आपको रिस्पांस मिला है मार्केट में? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा है, और अच्छा सिक्योरिटी भी थी, अच्छा निज़ाम था, अच्छा सिस्टम था, और रिस्पांस भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा मिला है। कितने जानवर आप लेकर आए थे इस साल? हम इस साल 55 जानवर लेके आए थे, और अभी हमारे पास 20 जानवर रह गए हैं। अच्छा, तमाम तर जानवर यहाँ पर बिक गए अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, किस रेंज से लेके किस रेंज तक जो है आपके जानवर? 5 लाख से लेके और 11 लाख तक था लास्ट। यहाँ पर जो है हमें बताया गया कि काफी अच्छे जो है रिस्पांस यहाँ पर जो है मार्केट में दिया गया है। कोई है इधर जो मुझे गाइड करेगा? ये देख सकते हैं, ये यहाँ पर टहलाया जा रहा है जानवरों को। ये कौन सा जानवर है भाई? ये कोडू नस्ल है। हाँ, कोडू नस्ल। अच्छा, कोडू नस्ल। ये कोडू कितने दांत का है ये? 6 दान का। और क्या कीमत इसकी जो है लगाई कीमत गई है है आपकी तरफ से? 12 लाख। 12 लाख रुपए। ये कोडू जानवर है। ये कहाँ का होता है कोडू? पंजाब का है। हाँ, पंजाब का है। पंजाब का कोडू आप देख सकते हैं। 12 लाख रुपए इसकी कीमत बताई जा रही है, और इस कोडू को यहाँ पर जो है टहलाया जा रहा था। मजीद भी यहाँ पर जो है और भी जानवर हम देखेंगे कि कितने मजीद जानवर यहाँ पर जो है मौजूद हैं। मजीद भी आप देख सकते हैं, ये देखें और भी जानवर हैं यहाँ पर। थोड़ा सा मुझे गाइड कर देना यार कि जो है जैसे ये जो ब्लैक रंग का है, ये कौन सी नस्ल है? ब्राह्मण। ब्राह्मण है। अच्छा, कितने दांत हैं इसके? ये दांतों में 6। दांतों में 6 है। जी हाँ। तो क्या कीमत इसकी जो है आप कह रहे हैं? इसकी 15 लाख। 15 लाख रुपए इसकी बताई जा रही है। ब्राह्मण है और ये 6 दांत का जानवर है। फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म में इस वक्त हम मौजूद है, और हम आपको दिखा रहे हैं फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म के जानवर। यहाँ पर 6 दांत का यहाँ पर ब्राह्मण जानवर आपने देखा, और मजीद यहाँ पर 2 ब्राउन ये आप सामने जो हैं, ये कौन सी नस्ल है? ये गेना है। ये गेना है दोनों। ये दोनों गेने? जी। ये गेने भी काफी लंबे लग रहे हैं। हाँ, मेहनत हो गई है ना, इसलिए ये भारी लग रहा है। अच्छा, मेहनत की है। हाँ। नस्ल गेना है ये। हाँ। इसकी क्या कीमत मांग रहे हैं? कि दोनों के 16 लाख। दोनों की 16 लाख रुपए हाँ। कीमत बता रहे हैं। कितने कितने दांत हैं इनके? ये दोनों 4-4 दांतों में। 4-4 दांत। इससे पहले हमने देखे हैं गेने जानवर जो छोटे कद के होते हैं, मगर यहाँ पर नस्ल गेना है
और मेहनत की गई है। इस वजह से जो है यहाँ पर जो है आपको ये जानवर थोड़े से लंबे दिख रहे हैं, क्योंकि काफी भारी, इतना भारी गेना हमने अब तक नहीं देखा है। ये कहाँ के हैं ये गेने? ये पंजाब से। पंजाब से किस तरफ से? ये पहले ला के तो पंजाब से आए, ये है कराची के। कराची में ही पले हैं। हाँ, ये देख सकते हैं, ये गेनी नस्ल जो है हम दिखाते हैं। इससे पहले छोटी गेनी नस्ल देखी गई है, मगर मेहनत के बाद गेना कितना तैयार हो सकता है, गेनी नस्ल किस तरीके की हो सकती है, ये भी हम देख रहे हैं। मजीद जो है यहाँ पर हम देख सकते हैं, ये जो ये भाई सामने दिख रहे हैं, ये 2 ब्राउन, ये कौन से हैं? ये चोलिस्तानी। चोलिस्तानी। जी हाँ। इनकी क्या क्या मांग है? इसकी दोनों की 25 लाख। और एक की अगर हम एक की 12.5। 12.5। अच्छा, कितने कितने दांत है? ये दोनों 4-4 है दांतों। 4 दांत। जी। ये भी आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर जो है चोलिस्तानी आपको हम दिखा रहे हैं। फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म के 4 दांत के 12.5 लाख रुपए फी जानवर। अगर आप दोनों लेना चाहते हैं तो दोनों के 25 लाख रुपए यहाँ पर कीमत बताई गई है। मजीद भी हम देख रहे हैं, ये हमारे पीछे मजीद 2 जानवर हैं, इनका थोड़ा बताएंगे आप? ये कीमत ये कोडू नस्ल दोनों। ये भी कोडू है? जी हाँ। कोडू नस्ल है। ये कितने दांत है? ये 4 है। 4 दांत है। जी हाँ। कीमत नहीं पता? कीमत सेठ को पता है। ये मजीद आप कोडू नस्ल जानवर देख सकते हैं। और कोडू नस्ल हम फर्स्ट टाइम देख रहे हैं कि जो है इतने लंबी जो है कोडू नस्ल यहाँ पर दिख रही है। यहाँ पर मजीद आप देख सकते हैं, मुख्तलिफ यहाँ पर कोडू नस्ल भी मौजूद हैं। फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म, सोराब गोट मंडी, वीआईपी टेंट्स में हम यहाँ पर मौजूद हैं। माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर जो है और भी जानवर आप देख सकते हैं। ये मजीद आप देखें, फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म, यहाँ पर काफी कम जानवर अब रह चुके हैं, क्योंकि ईद को तकरीबन बकरीद को जो है 2 दिन बाकी हैं। और फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म में यहाँ पर जो है इस वक्त हम आपको दिखाने आए कि सोराब गोट मंडी में इस वक्त जो है कितने जानवर यहाँ पर जो है रह गए हैं। और काफ़ी हद तक कैटल फार्म्स यहाँ पर जो है तकरीबन खाली हो चुके हैं। और आप फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म को इस वक्त देख सकते हैं। और यहाँ पर मजीद आप जानवर देखिए, ये भी मजीद 2 जानवर और भी मौजूद हैं यहाँ पर, ये भी आप देख सकते हैं। माशाल्लाह से काफ़ी खूबसूरती का काफ़ी ख़ास ख्याल रखा जाता है। वीआईपी टेंट्स में हम जब भी आते हैं तो खूबसूरती का काफ़ी हद तक ख्याल रखा जाता है। ये देखिए कोडू नस्ल, फेयर ऑर्गेनिक कैटल फार्म के जानवर हमने आपको दिखाए। इसी तरीके से मजीद वीडियोस भी, हम मजीद फॉर्म्स भी जाएंगे और मजीद वीडियोस आपके लिए लेकर आते रहेंगे। और जो है हमारी कोशिश होती है कि सोराब गोट मंडी और दीगर जगहों पर जाएं और आपको अपडेट करते रहें। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि कमेंट से मालूम होता है कि हम कैसा काम कर रहे हैं। मजीद कुछ सजेशन हो, क्योंकि ईद के बाद भी हमारा सिलसिला आपके साथ जारी रहेगा। आप किस तरीके की मजीद जो है मुस्तकबिल में वीडियोस देखना चाहते हैं, इस हवाले से भी जरूर कमेंट्स कीजिएगा और हमारे चैनल के साथ इसी तरीके से बंदे रहिएगा। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर भाईजान देखने का। अल्लाह हाफिज।